खुदा ना करे आपको किसी तरीके के नशे की आदत हो मैं अपनी बात बताता हूँ कि मैं किसी वक्त किसी ज़माने में सिगरेट पिया करता था हुआ यूँ कि जब मैं नाइन्थ में पढ़ता था तो मेरी क्लास में एक लड़का ऐसा था कि जो बीड़ियाँ पिया करता था तो उसको बीड़ी पीते हुए देख करके के मैंने और मेरे और चंद साथियों ने कहा कि हमें भी दे दो बीड़ी तो उसने एक बीड़ी दी और हम सभी ने तीन चारों ने मिल कर के एक एक सूटा उस बीड़ी का लगा लिया और पहली बार तो धुआं जब अंदर गया तो कुछ चक्कर जैसा आया लेकिन कुछ वक्त के बाद दिल ने फिर चाहा कि फिर बीड़ी पिए तो फिर दोबारा किसी और से मांग कर या कहीं नीचे से बीड़ी का जो बिट है वो उठा करके पीना शुरू किया और इस तरीके से करते करते आदत हो गई ये बात गालिबा उन्नीस सौ की है कि जब मैं नाइन्थ का भी एग्ज़ाम नहीं दिया था उससे पहले की बात है तो गोया के स्कूल के दिनों में ही ये बीड़ी पीने की आदत हो गई और इस तरीके से कभी उसी किसी उसी दोस्त से या किसी और से जो बीड़ियाँ पिया करता था उससे लेकर के पी लेनी कभी कहीं से ज़मीन से उठा उठा करके बिट उठा लिया सिगरेट का या बीड़ी का वो भी लिया तो एक बार ऐसे हुआ कि मैं घर में था मेरी वालिदा कहीं गए हुए थे तो वालिद साहब घर में थे और मेरी नानी घर में थी तो नानी नाबीना थी उनको दिखाई कुछ नहीं देता था तो वालिद साहब बाहर कुछ काम कर रहे थे तो मैं नानी के साथ बैठा हुआ चूल्हे के पास क्योंकि सर्दियों के दिन थे तो आग जलाई हुई थी तो हम गर्मी कर रहे थे दोनों तो मुझे कहीं से बीड़ी मिली थी एक सौफी बीड़ी कहते हैं उसको उस वक्त उस बीड़ी में सौंफ डाले होते थे तो मैंने वो आग में ऐसा उसके साथ उसका वो जो बिठा वो उसका जो टुकड़ा है वो टच किया और उसका सूटा लगाया जैसे मैंने सूटा लगाया तो मेरी नानी कहने लगे बेटा देखो कहीं कोई सिगरेट पी रहा है ऐसा ना हो कि कोई हमारा घास जो है ना इसका भैंस का और उसका जो हमने मवेशी रखे थे वो घास ना जल जाए कहीं वो बीड़ी पी कर उसकी वो माचिस की जो तीली है वो उधर फेंकेगा तो ऐसा ना हो गया कहीं हमारा घास जल जाए उनको ये पता थोड़ा कि मेरा जो मेरा नवासा है मेरे पास है, बैठ करके सूटे लगा रहा है क्योंकि वो नाबीना ना थी तो मैं फटोफट बाहर गया और कहने लगा जी नहीं यहाँ नानी जी इधर कोई नहीं हो सकता कोई गुजर गया हो तो इस तरीके से करते करते वक्त गुजर गया और मुझे आदत हो गई उसके बाद मुझे नौकरी मिल गई क्लर्क की तो नौकरी करता रहा और सिगरेट बीड़ियाँ पीता रहा लेकिन सिगरेट या बीड़ी पीने के लगभग मैं कहता हूँ जल्दी ही मुझे एक एहसास होने लगा कि मैं एक गलत आदत में मुलवस हो गया हूँ ये ठीक नहीं है मेरे लिए तो मैंने कोशिश की बार हाँ कोशिश की कि सिगरेट को या बीड़ी को छोड़ दूँ कभी कभी तो मैं सिगरेट की पूरी डबिया एक पी करके जो नौ डबिया नौ उसकी सिगरेटें वो, तो वो फेंक दिया करता था कभी इसी तरीके से बीड़ियाँ भी लेकिन नहीं वो करते करते तो ये दस साल का वक्त गुजर गया यानी ये सेवेंटी सेवन से एटी सेवन तक हो गया उस दौरान मैंने बहुत बार सिगरेट छोड़ने की कोशिश की लेकिन कामयाब ना हुआ तो एक दिन इस तरीके से मैं बैठा हुआ था काम कर रहा था ऑफिस में तो मेरा एक दोस्त आया वो मेरे सामने आकर के बैठा आ, उस दोस्त के आने से पहले मैंने एक सिगरेट जो लास्ट व बचा हुआ था मेरी इस पैकेट में तो उसको पिया पिया क्या उसके चंद एक उसके कश लगाए मैंने और उसके बाद मुझे उस वक्त मैंने अभी शादी नहीं की थी तो मुझे अपनी जो यंगलियाँ है ना इससे मुझे कुछ बदबू जैसी महसूस हुई और इस दस साल के अरसे में मेरे होंठ जो है ना पहले गुलाबी रंग के हुआ करते थे बाद में वो दस साल में ये काले हो गए काले यानी काले रंगत के हो गए और मेरे मसोड़े जो थे ये इनकी शक्ल भी ये भी काले हो गए और इस तरीके से ये जो मेरी उंगलियों के बीच में ये ना यहाँ पर भी यहाँ वो लगा रहता था उसका निशान लगा रहता था लाल जैसा सिगरेट बीड़ी का तो हुआ यूँ कि उस दिन जब मैंने वो उस आधी या आधी से कम वो सिगरेट पी थी तो मेरे जहन में एक बात आई अभी शादी नहीं की थी मैंने कि मैं तो दस साल से पी रहा हूँ और मुझे अपनी उंगली उसे बदबू आ रही है तो मैं जब शादी करूंगा तो मेरी बीवी हो तो बिल्कुल ही उसने कभी ये सिगरेट बीड़ी मुंह से नहीं लगाई होगी तो मैं पीऊँगा उसको बदबू आएगी और मुझसे नफरत करेगी तो ये सोच करके मैंने आ, कसम खा ली एक बुरी कसम खा ली कि फलां जानवर का दो गोश्त खाऊं अगर मैं दोबारा सिगरेट बीड़ी पीऊँ तो उस तरीके से मैंने वो सिगरेट का जो बाकी बचा हुआ हिस्सा था वो एसरे में मसल करके मैं अपने काम में शुरू फिर मैं मैं हो गया अपने काम मैंने अपना काम शुरू कर दिया चंद सेकंड के बाद या एक दो मिनट के बाद मेरा एक दोस्त आया तो वो बैठा मेरे सामने और उसने मुझे सिगरेट ऑफ़र किया मैंने सिगरेट ले लिया और मैं भूल गया कि मैं अभी कसम खा चुका हूँ लेकिन नहीं फिर मुझे याद आया नहीं मैंने अभी कसम खाई है तो मैंने उसको वो सिगरेट वापस दे दिया तो वो नहीं ले रहा था लेकिन मैंने बड़ी मुश्किल से उसको वापस दिए कर दिया वो कहने लगा क्या छोड़ दिए मैं नहीं छोड़े क्या यार अभी तो पिया है मुझे अभी तबीयत नहीं कर रही तो ये चौदह अप्रैल उन्नीस सौ सतासी की बात है और उसी दिन रात को ये शब बरात थी जो रोज़ से पंद्रह दिन पहले आती है तो पंद्रह शाबान हाँ शाहबान के बाद रमज़ान जाना पंद्रह शाहबान की शब थी तो रात को हम शब गुजारी करते रहे सुबह जब ब्रेकफास्ट खाई नाश्ता किया और उसके बाद इतनी सिगरेट बीड़ी का जो नशा था इतना तंग किया कि मैं सोच रहा था कि दुनिया में अगर कोई सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ है तो वो सिगरेट या बीड़ी है और ऐसा लग रहा था कि मेरा ये दिमाग हवा में उड़ रहा है लेकिन कुदरत ने चाहा और मैं उस कसम पर कार बंद हो गया और उसके बाद मैंने उसके सिगरेट को आपने मैंने ये भी कसम खाई थी कि मैं कभी इसको हाथ भी नहीं लगाऊंगा तो एक हफ्ते तक तीन चार दिन तक तो बहुत ही तंग रहा आए परेशानी लेकिन आहिस्ता आहिस्ता करते करते एक हफ़्ते में जो आदत थी या जो ख्याल था सिगरेट बीड़ी का वो ना होने के बराबर और एक महीने के बाद तो मैं भूल ही गया कि मैं कभी सिगरेट या बीड़ी पिया करता था तो उस बात को भी ज़माना गुजर गया है गोया कि मेरा जो बर्थ है एक्चुअल वो है मार्च सिक्सटी थ्री का और सेवेंटी सेवन जब आ, मैं कितने था साल का था चौदह पंद्रह साल का था जब पीना शुरू किया और उसके बाद दस पीता रहा गोया कि 24-25 साल की उम्र तक ये पिए मैंने और उस दौरान कितने पैसे का मैंने जयाँ किया और उसके साथ साथ सेहत को भी सेहत पर भी बड़े मनफी असरा मरतब हुए खांसी लगती थी कभी कभी और उसके बाद तो जब छोड़ दिए तो फिर सेहत भी बहुत ठीक हो गई और हर तरह से बस एक ताजगी है तो वक्त अब गुजर गया है मैं सोचता हूँ कि ये बात शेयर करनी चाहिए इसका पहले भी एक वीडियो मैंने बनाया था क्योंकि मैं अपनी किताब लिखा है मेरी ज़िक्र शो को तो उसमें ये अपना सिगरेट नोशी से छुटकारा करके ऐसे मैंने उसका मजमून लिखा है तो आज मैंने सोचा कि क्या पता कोई ऐसे भी दोस्त होंगे अल्लाह के बंदे के जो कोई सिगरेट बीड़ी पीते होंगे तो उनको ये बता कि मुश्किल कुछ नहीं है सिर्फ पक्का इरादा है आपने सुना होगा कि अमीर तैमूर एक बादशाह था किसी ज़माने में तो वो अपने किसी मुखालब बादशाह से जंग में गोया कि वो के करीब था और वो भाग करके कहीं किसी गार में छुप गया वहाँ बैठा था उसने देखा उसकी नज़र एक दीवार पे पड़ी तो दीवार पे एक च्यूटी एंट जिसको कहते हैं वो च्यूटी अपने मुंह में उसने एक दाना लिया हुआ था गेहूँ का और वो दीवार पर चढ़ती थी उसको दीवार के ऊपर जाना था हो सकता है उसका घर ऊपर होगा कहीं दीवार के दूसरी तरफ होगा तो जब वो आधी दीवार पर तक पहुंची तो थक जाती उसके मुंह में जो गेहूं का दाना था वो गिर जाता और वो फिर नीचे आती और फिर वो दाना उठा करके फिर ऊपर जाती इस तरीके से छः बार वो गिरी लेकिन उसने हिम्मत नहीं आ रही और सातवीं बार वो गेहूं का दाना लेकर के दीवार के ऊपर चढ़ गई अमीर तैमूर को भी उससे सबक मिला और वो फिर दोबारा मनज़म होकर अपने फौजियों को जमा किया और जो मुखालफ फौज थी उसके खिलाफ लड़ने लगा और फिर वो जंग जीत गया तो गोया पक्का इरादा जो है उस मजमून का जो अनवान था वो था पक्का इरादा जिसको हम कहते हैं फर्म डिटर्मिनेशन कि अगर आप इरादा कर लें किसी चीज़ का तो ऐसा नहीं है कि आप वो नहीं कर सकते हैं सिगरेट बीड़ी या ये पान गुटका ये बहुत सारी चीज़ें हैं ख्या है ये आपकी जान को ख़त्म करने वाले हैं मुझे वाल साहब कहा करते थे उनको भी पता चल जाता था न कभी कि मैं पीता था तो मुंह से तो बदबू आ ही जाती है घर गर में अगर एक आदमी पीता होगा अंदर आएगा तो पता चल जाएगा कि भाई हवाई क्या करके आया है तो गोया के बहुत ही अच्छे इंसान थे वो हलीम तबा के थे उन्होंने मुझे डांटा नहीं कभी लेकिन कहने कहते थे कि बेटा ये जो सिगरेट बीड़ी है ना जो तू पीता है इससे बेहतर है कि कोई फ्रूट खा लिया कर कोई घी खा लिया कर क्योंकि मैं जवान था उस वक्त उम्र तो बाईस चौबीस साल थी इतनी तो मैं चुप हो जाता था तो कहता था बाबा जी मैं नहीं पीता लेकिन पता तो चल जाता ना कि भाई मुँह से बदबू आ जाती है पीने वाले के तो लिहाजा आदत कोई भी होगी नशा कोई भी होगा वो आपके लिए फ़ायदा नहीं है सबसे पहले तो जान आपकी सबसे ज़्यादा कीमती है जान से ज़्यादा कीमती दुनिया की कोई चीज़ नहीं है तो अगर जान ही नहीं है तो फिर हमारे लिए ज़हान भी नहीं है और उसके साथ साथ आपके पैसे का भी ज़ाया होगा बिला वजह जिससे एक तो आप हलाकत खरीद खरीदेंगे नशे की कोई भी चीज़ है ना वो आपके लिए फ़ायदा मंद नहीं है किसी तरीके का कोई भी नशा है वो आपकी जान को घटाएगा ये जान गुसल होता है ये जान को ख़त्म करने वाला होता है तो वो दस साल थे ज़िंदगी के मैं सोच रहा हूँ कि अगर पीता रहता तो आयशत मेरी क्या हालत होती खांसी ना जान छोड़ती क्योंकि अभी तो खांसी नहीं लगती है इन कभी क्योंकि आदत ही कोई नहीं है अब तो समझता हूँ कि खाने पीने में आप जितनी सादगी इख्तियार करेंगे उतना ही अच्छा है सिक्सटी वन ईयर एज है इस वक्त मेरी इन और मैं अपने जिसमें किसी तरीके की कि कोई कमी नहीं समझता हूँ अलहमदल्ह काम अगर कई घंटा भी लगातार करता रहूँगा खेत में होगा कहीं भी होगा तो सर्विस चालीस साल की है क्लर्क के तौर पर पंद्रह साल की पच्चीस साल टीचर और लेक्चरर के तौर पर की है तो अलहदुल्ला अभी सेहत बहुत ठीक है क्योंकि कोई नशा नहीं है पानी हवा तो कुदरत ने मुफ्त मुफ्त ही मैसर की है पानी भी लगभग मुफ्ती है गाँव में तो पानी मुफ्ती है या कहीं थोड़ा बहुत टैक्स होगा तो ना कि बराबर है बाकी खाने पीने में अगर जितनी सादगी आप इख्तियार करेंगे उतनी से अच्छी रहेगी जितनी ज़्यादा मिर्ची और मसाला या जिसको हम जंक फूड कहते हैं ये हम इस्तेमाल करेंगे ख़ासकर मैं जो मेरी एज के हैं मेरे साथी हैं या मेरे से बुज़ुर्ग हैं बड़े हैं उनको तो मेरी ये सलाह होगी कि खाने पीने में हम जितना भी जितनी भी सादगी का सादगी इख्तियार करेंगे उतना ही हमारे लिए अच्छा है जैसे कि आ, ये घी और मक्खन का ज़्यादा इस्तेमाल भी नहीं जो उम्र जिनकी चालीस से ऊपर हो जाए उससे पहले भी अतदाल तो रखना चाहिए जी देखें ज़िंदगी में अतदाल रहेगा तो हम ठीक रहेंगे अतदाल नहीं होगा बेअतदाली होगी तो वो बेअदाली हमारे चेहरे से हमारी जान से वो ज़ाहिर हो जाएगी कि हाँ ये इंसान कहीं ना कहीं बेअतदाली कर रहा है तो अतदाल बहुत ही ज़रूरी है म्यााना रवि जिसको हम कहते हैं ना तो बिल्कुल लाविश हो जाना है और ना बिल्कुल ही ज़्यादा कंजूस हो जाना है जितना खर्च बनता है उतना करना चाहिए ताकि किसी के आगे हाथ फैलाना ना पड़े अपनी इनकम के मुताबिक ही खर्चा करना है और थोड़ी सी बचत भी हो जाए ताकि क्योंकि कभी ऐसे भी हालात आ जाते हैं कि हो सकता है कि इनकम के जराए बंद हो जाए और फिर अगर थोड़ा बहुत कुछ बचा हो तो फिर वो उसमें वो काम आता है तो लिहाजा खासकर ये बात आपसे करने का मकसद यही था कि मेरे भाई या कोई छोटे अजीज़ मेरे या मुझसे बड़े सीनियर्स कोई भी अगर किसी तरीके के भी आप नशा कर रहे हैं आप कर रहे हैं सिगरेट पी रहे हैं बीटी पी रहे हैं या कोई पान खा रहे हैं पान तो खैर ये भी नशा ही है या तम्बाकू खा रहे हैं ख्या है बहुत तरह की ये चीज़ें हैं या कहीं शराब पी रहे हैं तो और भी बहुत सारे कुछ तो नशे नशे ऐसे हैं कि जो हमारे देखते देखते बहुत से जवान बच्चे ख़त्म हो गए ड्रग्स जिनको कहते हैं वो तो बहुत ही हलाकत खेज चीज़ें हैं तो आप किसी भी नशे में अगर हैं गिरफ़्तार तो आप आराम से छुटकारा पा सकते हैं आसा आ छोड़ ही दीजिए मैंने एक ही दिन छोड़ा पहले कई बार कोशिश की मैंने कहा ना कि कई बार आ, उसके मुतबादल के तौर पर कभी आ, जैसे ये सब जलाचियाँ खाने लगा कभी कुछ कभी कुछ कभी लेकिन नहीं फिर भी नशा जो है वो मुझे मजबूर कर देता कि मैं दोबारा सिगरेट बीड़ी पीता लेकिन एक कसम खाई और अल्लाह ने मेरी मदद की कहते हैं अल्लाह का पा कफर मारे नसर मफतुन करीब अल्लाह की मदद साथ हो तो फतह करीब हो जाती है तो अल्लाह ने मदद की मेरी और मैंने उस मुसीबत से जान छुड़ा ली और आज तो यह है कि पानी के साथ सूखी दो रोटियाँ अगर मक्की की या गंदम की मिल जाए तो वो खा करके गुजारा होता है कोई परेशानी नहीं है उसी से इससे ठीक रहती है तो मेरी आपसे ये गुजारिश रहेगी कि जो जो भी किसी तरीके के नशा कर रहे हैं उस नशे को छोड़ दे जिंदगी आपकी सदा बहार हो जाएगी इन ज़िंदगी के जो चार दिन दिए हैं अल्लाह ताला अल्ला ने उसमें आपको सुख और चैन मिलेगा तो अल्लाह ताला से दुआ है कि मेरी बातें आप पर असर करें क्योंकि मैंने प्रैक्टिकल करके देखा है दस साल सिगरेट बीडी पी करके भी देखा है और उसके बाद चौरासी के बाद आप देखेंगे सोलह और चौबीस कितने होते हैं चौंतीस और छः चालीस साल हो गए चालीस साल सिगरेट बीडी किसी चीज़ को नशे वाली चीज़ को मुँह के साथ नहीं लगाया तो इसी दुआ के साथ अल्लाह हाफ़ असलकुम